खांसी की जहरीली दवा या फिर जाली या फर्जी दवा पीने के बाद 11 बच्चों की मौत के बाद डॉक्टर गिरफ्तार हो चुका है और ये कार्रवाई उस वक्त अंजाम दी गई जब मरकजी सरकार ने भी तमाम स्टेट्स और यूटीज़ को कहा कि आप अपना काम शुरू करें और 2 साल तक की उम्र के जो बच्चे हैं उन्हें खांसी की दवा देने से बचें, इज्तनाब करें। प्लस माहिरीन की राय जब हम लेते हैं, एक्सपर्ट्स की तरफ जाते हैं, दे सेड कि आप 5 साल की उम्र तक कोशिश करें कि बच्चे को ये दवा ना दी जाए। और जहरीला सिरप बनाने वाले जो कंपनियां थी उन पर तो कार्रवाई हो ही रही है। 10 मध्य प्रदेश के अंदर और 2 राजस्थान में, ये तादाद 12 तक पहुंच गई है और इसके बाद अवाम में गमो गुस्सा फैला और इस मामले में स्टेट गवर्नमेंट ने बड़ी कार्रवाई अब कर दी है। सिरप बनाने वाली जो कंपनी है और डॉक्टर परवीन सोनी के खिलाफ पारसिया पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कर लिया है, मुकदमा दर्ज हुआ और डॉक्टर परवीन सोनी एक सरकारी डॉक्टर हैं। इसके बावजूद एक निजी क्लिनिक चला रहे थे जब इनके खिलाफ शिकायतें मौसूल हुई। ये याद रखिएगा कि इंतजामिया की नींद कब टूटी, जब डॉक्टर परवीन सरकारी डॉक्टर होने के बावजूद प्राइवेट क्लिनिक्स चला रहे थे। तब तक कोई फर्क नहीं, लेकिन बच्चों की मौत के बाद सरकार को याद आया, हाँ इस तरीके से काम होता है। यही तो हम बार बार रो रहे हैं, पीट रहे हैं कि आपके डॉक्टर्स काम कर रहे हैं, आपके ऑर्डर्स पर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। ये हर जगह सिलसिला है। और सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस की खुसूसी पुलिस टीम ने डॉक्टर परवीन सोनी को संडे की शाम को गिरफ्तार किया है छिंदवाड़ के राजपाल चौक से। और कंपनी और डायरेक्टर के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज हुआ है, 10 बच्चे सिर्फ मध्य प्रदेश में और इसके अलावा 2 राजस्थान में, तो 12 बच्चों की, यानी 10 बच्चे वहां पर स्टेट के अंदर मारे गए। और सख्त कार्रवाई इसके बाद शुरू की। दोनों कफ सिरप की जो खरीदो फरोख्त हैं उन पर पाबंदी आयद कर दी गई है। कोल्ड ड्रॉफ है, एक और है। और सरकार ने कंपनी की जो बाकी प्रोडक्ट्स हैं उन पर भी फिलहाल बैन कर दिया है। एक सरकारी डॉक्टर होने के बावजूद डॉक्टर परवीन प्राइवेट क्लिनिक भी चला रहे थे। न सिर्फ ये 2 दवाइयाँ कोल्ड ड्रॉफ और बाकी सारी चीज़ें हैं, कफ सिरप जो हैं वो पुलिस के मुताबिक इन पर बैन है, बल्कि बाकी जो इनके ड्रिंक्स हैं उस पर भी पाबंदी रहेगी। और पुलिस स्टेशन में 3 अलग अलग मामलात में मुकदमा जो दर्ज हुआ है, एसपी की तरफ से तश्कील दी गई एक स्पेशल टीम ने भी सैटरडे को अलग अलग जगहों पर छिंदवाड़ा के राजपाल चौक और आसपास के इलाकों में कार्रवाई शुरू की। और डॉक्टर सोनी जो भारतीय न्याय सुरक्षा संहिता, माफ़ कीजिएगा, भारतीय न्याय संहिता बीएनएस की सेक्शन 105 और 276 यानी मंशियात और कॉस्मेटिक्स एक्ट 1990 की सेक्शन 27A के तहत मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया गया। और निजी क्लिनिक में प्रैक्टिस भी वो कर रहे थे। कफ सिरप का मामला हर तरफ सुर्खियों में है। ये जो मुलजिम है डॉक्टर, निजी क्लिनिक भी चला रहा था और दूसरी तरफ काम भी साथ साथ कर रहा था और फौजदारी मुकदमा इन पर लग चुका है। मरने वालों के जो लाहिकीन हैं उनको 4 लाख रुपए मुआवजा दिया गया, लेकिन मौत का कोई मुआवजा नहीं होता। ये भी कहा गया है कि बीमार बच्चों के लिए जो इलाज के अखराजात है, जो पैसा वो सरकार खर्च करेगी। जांच में पता चला कि 48.6 48.6% डाइथिलीन ग्लाइकोल मवाद इसमें पाया गया है। एनएसक्यू या जो सिरप को गैर मयारी जो है वो तमिलनाडु की ड्रग कंट्रोलर की तरफ से करार दिया गया है। ड्रग कंट्रोल एनालिस्ट ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी चेन्नई, जहां टेस्ट हुए, पता चला कि शरबत में, सिरप में, इस दवा में 48.6% डाइथिलीन ग्लाइकोल जो कंटेंट था वो पाया गया। और ये एक जहरीला मादा है जो सेहत के लिए खतरनाक और जानलेवा साबित हो रहा है और फिर बच्चों को दी जा रही थी अनफॉर्चुनेटली। तो ये सिरप तमिलनाडु के कांचीपुरम की एक फैक्ट्री तैयार कर रही थी। जांच के बाद तमिलनाडु सरकार ने भी मामले में सख्ती से कार्रवाई की और कोल्ड ड्रॉप सिरप पर पाबंदी आयद कर दी। तो बच्चों का एहतियात बरतिएगा। बच्चों के हवाले से डॉक्टरों से पूछने के बाद ही जो ज़रूरी दवाई है वो लें, लेकिन कोशिश करें कि सिरप कम से कम, जब तक इन मामलात को सुलझा ना जाए, टेस्टिंग रिपोर्ट्स लैब्स की सामने ना आए, मुकम्मल तौर पर शक व शुबहात दूर ना हो, वरना पेरेंट्स के लिए भी कई बार मुसीबत बन जाती है।